आज तो मज़ा ही आ गया। आज का मौसम काफ़ी अच्छा हो रहा था। बाइक को लेकर पेट्रोल डलवाने के बाद पहाड़ों के मजे लेते लेते नाखून की तरफ पहुंच जाते हैं। नाखून पहुंचते ही बेसों के दर्शन हो जाते हैं। इनके दर्शन करने के बाद आगे की तरफ जाते हैं। गाइस जन्नत दिखाऊं आपको, सच में जन्नत दिखाऊं। तो जन्नत देखने को मिलती है। जन्नत देखकर पहाड़ों के ऊपर की तरफ आ जाते हैं और नग्न होकर पानी में डुबकी लगा देते हैं। फिर अच्छी तरह से नहाने के बाद नीचे उतरकर शाकंभरी माता के दर्शन करने आ जाते हैं। बाहर की तरफ आकर पेड़ पर चढ़कर जामुन तोड़ते हैं और अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हैं।